देख सकते हो ब्रो, एक हम लिए कीबोर्ड। देखते इसके अंदर कैसा कीबोर्ड है। बहुत ही बड़ा पैकेजिंग है, बहुत ही हेवी वेट है। 1.66 kg का वेट है शायद से पूरा ही। देखते इसके अंदर कीबोर्ड कैसा दिया है। देखते हैं अंदर का कीबोर्ड कैसा है। बहुत ही हेवी वेट है एक कीबोर्ड है। और इसके अंदर कुछ तो नहीं दिख रहा है मेरे को, कुछ नहीं है। फेंक देते हैं इसको साइड में। ये कीबोर्ड है, कीबोर्ड को साइड में रखते हैं। बिल को देखते हैं पहले कितना प्राइस लिया है। 1169 इसका प्राइस है ओनली कीबोर्ड का ही। 1250 रुपीज था शायद से कीबोर्ड का। ऑफर में मैंने लिया है, ऑफर चल रहा था। देख सकते हो कीबोर्ड। कैमरा में शायद से दिखेगा भी नहीं, इतना ही बड़ा है कीबोर्ड। दिखा देता हूँ, ये देखो कीबोर्ड कॉस्मी बाइट का है। गैलेक्टिक वायर्ड गेमिंग कीबोर्ड, मेटल अपर है, रेस्ट है। फुल साइज कीबोर्ड, 8 GB LEDs, मल्टीमीडिया हॉट कीज, 19 कीज विथ एंटी घोस्टिंग। एंटी घोस्टिंग है मतलब ये गेमिंग के लिए अच्छा है। कॉस्मिक बाइट, स्विच टू गेम मोड। देख सकते हो इधर कॉस्मिक बाइट का ये है पूरा। इधर कुछ लिखा हुआ है कॉस्मिक बाइट CBGK06 इसका मॉडल नेम है। गैलेक्टिक वायर्ड गेमिंग कीबोर्ड विद एल्यूमिनियम बॉडी, 7 कलर, RGB बैकलिट विद इफेक्ट, एंटी घोस्टिंग, सिल्वर। ओ ये ब्लैक और सिल्वर में था, मैं सिल्वर वाला लिया है। सिल्वर वाला बहुत देखने में अच्छा है। देख सकते हो इधर और कुछ नहीं है, और कुछ नहीं है। इधर भी कुछ नहीं। इधर देखते क्या क्या है। मॉडल गैलेक्टिक मॉडल है। इंटरफेस वाइट कीबोर्ड विद एल्यूमिनियम बॉडी, 7 कलर, RGB बैकलिट, 4 लेवल ऑफ ब्राइटनेस एडजस्टमेंट, 9 बैकलाइट इफेक्ट्स, एंटी घोस्टिंग, 90 एंटी घोस्टिंग कीज है। स्क्रैच रेजिस्टेंट है, इजी टू क्लीन है। देख सकते हो रेजिस्टेंट लिखा हुआ है। की लाइफ हॉट की सब कुछ लिखा हुआ है। डायमेंशंस वेट देख सकते हो। ब्रेडेड भी है केबल, ब्रेड केबल, USB इनपुट, RGB, मेड इन चाइना है। इधर पूरा लिखा है प्रोडक्ट का ये, देख सकते हो। सील को ओपन करते हैं। सील इधर दोनों सील है। मैं सील को ओपन करता हूँ। सील तो ओपन कर दिया। अभी कीबोर्ड को सीधा करते हैं ऐसे करके। कैमरा में सही से दिखेगा भी नहीं, इतना भी बड़ा है। बहुत ही अच्छे तरीके से इन लोगों ने पैकेजिंग किया है, पर बॉक्स का क्वालिटी उतना भी अच्छा नहीं है। खोल क्यों नहीं रहा है? बहुत ही टाइट पैकेजिंग है। ऐसे कैमरा में इतना आएगा भी नहीं, ऐसे पैकेजिंग में आता है। देख सकते हो। मैं पहले वो निकालता हूँ इससे। बॉक्स अभी पूरा खाली हो चुका है। बॉक्स को रखते हैं साइड में। देख सकते हो कॉस्मिक बाइट का इलेक्ट्रिक वायर्ड कीबोर्ड, कुछ लिखा हुआ है। इंस्ट्रक्शन मैनुअल LED का साइड में फेंक देती इसको। दो ये आता है, कवर होके आता है, जो डैमेज नहीं हो इसलिए। कीबोर्ड देखने से पहले मैं वायर दिखा देता हूँ, नहीं तो वायर का देख सकते हो। USB 2.0 है, सिल्वर प्लेटेड। और ये फेराइड है, फेराइड बीट, जो नॉइज को कैंसिलेशन करता है, उसलिए दिया है। ये अच्छा है। वायर का क्वालिटी बहुत बढ़िया है। ब्रेडेड केबल है, देख सकते हो। बहुत ही लंबा है, बहुत ही लंबा है। और जॉइंट देख लेते हैं, जॉइंट भी बहुत अच्छा है कीबोर्ड का। तो एक रेस्ट पैड है इसके साथ, ये दिखाना मैं भूल गया था। रेस्ट पैड, इसमें हाथ ऐसे रख सकते हो। रेस्ट पैड बोलते हैं, पाम पैड भी बोलते हैं रखने के लिए। इसको बाद में ज्वाइन करके दिखा दूंगा मैं। कीबोर्ड निकाल लेते हैं पहले। कीबोर्ड तो बहुत ही हेवी है, इसके अंदर और कुछ नहीं है, ऐसे पैकेजिंग में आता है। इसका वायर को साइड में करते हैं। दिख रहा है क्या मालूम नहीं, पूरा कीबोर्ड देख सकते हो। उभड़ा हुआ है,
मतलब लिफ्टेड की है पूरा। मैं साइड में दिखा सकता हूँ क्या? देखो साइड में थोड़ा थोड़ा देख लो, पूरा लिफ्टेड की है। बटन बहुत ही अच्छा है और साउंड सुन के तो मैकेनिकल कीबोर्ड जैसा लग रहा है, बट ये मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं है, मेम्ब्रेन से। देख सकते हो बहुत ही बढ़िया है, टाइपिंग के लिए तो बहुत अच्छा है। और की का फॉन्ट भी अलग है, कॉस्मिक राइट का ऐसा ही होता है, फॉन्ट थोड़ा सा अलग करते हैं। स्पेस बार में भी कॉस्मिक राइट लिखा हुआ है, देख सकते हो। थोड़ा सा की का अलग ही पैटर्न है इन लोगों का, देख के तो बहुत अच्छा लग रहा है। की का पैटर्न देख सकते हो, साइड में दिखा देता हूँ। स्पेस बार का देखो एंगल, बहुत ही बढ़िया है। और इधर लिखा हुआ है इस ऐसे कुछ वो लिखा हुआ था ना नाम का, कि कैप्स लॉक, स्क्रॉल लॉक, जो भी होता है लिखा हुआ है। मेरे को तो बहुत बढ़िया लग रहा है कीबोर्ड। एल्यूमिनियम का पूरा बॉडी है, ये पूरा बॉडी एल्यूमिनियम का है। रेस्ट पैड लगाने के लिए ये छोटे छोटे होल दिया है, मैं लगा के दिखाता हूँ। बहुत ही हेवी है कीबोर्ड, थोड़ा सा संभाल कर यूज करना पड़ेगा। ये स्टैंड हो है कीबोर्ड का, देख सकते हो, आप लिफ्ट करने के लिए। ये भी आप लिफ्ट करने के लिए स्टैंड है। भाई स्विच टू गेम मोड, देख सकते हो। वाइट कीबोर्ड, द एल्यूमिनियम बॉडी, ये एल्यूमिनियम का है पूरा। ये रबर पैडिंग है, जैसे हील ना उसलिए दिया है होता है। मेरे रेस्ट पैड को लगा के दिखाता हूँ, देख सकते हो। लगाने के बाद ऐसा दिखता है, रेस्ट पैड है। मैं उल्टा करके दिखाता हूँ, कैमरा में उतना आ ही नहीं रहा है। ऐसे हाथ रखोगे ना इधर, मतलब ऐसे रखोगे तो टाइपिंग करने के लिए अच्छा है, देख सकते हो। मतलब ऐसे रखोगे इधर, वो डब्लू का वो गेम खेलने के लिए होता है ना GTA का, ऐसे रख के खेल सकते हो। स्पेस बार एक कंप्यूटर में कनेक्ट करके भी वीडियो दिखा दूंगा आप लोगों को कैसा क्या है, देख सकते हो दोस्तों। कीबोर्ड को कनेक्ट किया है मैंने, अभी इसको जला के दिखाते हैं। ये देखो जल गया, देख रहे हो दोस्तों। ये F9 दबा के पेज अप करोगे तो पेज डाउन करोगे तो ब्राइटनेस लो होगा, अप होगा। और प्लस माइनस करोगे तो स्पीड भी काउंटर कर सकते हो एलईडी का। ये ब्राइट ऑफ करने के लिए लाइट को। ये विंडोज लॉक बटन है, पूरा कीबोर्ड भी लॉक कर सकते हो। दिखाता हूँ एक एक करके। F9+1 एक ये आता है, ये वाला फॉर्मेट। 2 वाले में ऐसा वाला फॉर्मेट है, 3 वाले में ऐसा फॉर्मेट है, 4 वाले में ऐसा फॉर्मेट है, 5 में ऐसा। कलर चेंज भी कर सकते हो खुद के हिसाब से। 6 में ऐसा है, 7 में जो गेम खेलने लायक है, एक साइड में होता है बस। अभी 8 में जो बटन टिपोगे उधर उधर से लाइट निकलेगा, रिस्पॉन्स करेगा। 8 में होता है। अभी 9 देखते हैं। 9 में वॉइस के साथ होता है, देखो मैं बोल रहा हूँ ना जो बात, ये देखो लाइट ब्राइट हो रहा है, देख सकते हो। मैं मोबाइल पे कर रहा हूँ, एक सॉन्ग चला रहा हूँ, थोड़ा सा साउंड देता हूँ, अभी देखो। देख सकते हो वॉइस के हिसाब से होता है, मैं जो बात कर रहा हूँ उसके हिसाब से ही हो रहा है। इसको बंद कर देता हूँ, 1 पे दे देता हूँ। इसको मैं प्लस करके इंक्रीज भी कर सकता हूँ, माइनस भी कर सकता हूँ। रेस्ट बटन है इधर टाइपिंग करने के लिए, मतलब पाम पैड हो जो होता है। और इसका देख सकते हो पूरा एल्यूमिनियम बॉडी का है, देख तो लिया पहले ही आप लोगों ने, बस वो कनेक्ट करके दिखा रहा हूँ अभी।
देख लो